हेलो दोस्तों। स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल मैथ मैजिक पटना में। तो जैसा कि आप लोग को पता ही है कि एसएससी सीजीएल 2021 और सीएचएसएल 2021 का डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट कुछ दिन पहले आउट हुआ था। उनका स्किल टेस्ट होना है, जो कि सीजीएल का 4 और 5 जनवरी को है और सीएचएसएल का 6 जनवरी को है। तो उसी का एडमिट कार्ड आउट हो चुका है। देखिए, मैं अभी एसएससी सेंट्रल रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर रखा हूँ। इसमें देखिए, स्टेटस डाउनलोड कॉल लेटर फॉर कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 10+2 एग्जामिनेशन 2021 स्किल टेस्ट टू बी हेल्ड ऑन 6 जनवरी 2023। इसी तरह से देखिए, नीचे है उसके स्टेटस डाउनलोड कॉल लेटर फॉर सी कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2021 टीयर 4 सीपीटी या स्किल टेस्ट टू बी हेल्ड ऑन 4 जनवरी एंड 5 जनवरी 2023। तो इसका एडमिट कार्ड आउट हो चुका है। तो जिन जिन बच्चों का भी एग्ज़ाम है, जो क्वालिफाई किए हुए हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर, तो जिनका भी टाइपिंग टेस्ट है, तो वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कि उनका एग्ज़ाम किस सिटी में और कितने बजे से है। ये एसएससी सेंट्रल रीजन का वेबसाइट है। इसी तरह से देखिए, मैं आपको ईस्टर्न रीजन के वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। देखिए, ईस्टर्न रीजन में भी अपलोड हो चुका है नो योर स्टेटस ऑफ कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2021 स्किल टेस्ट। उसी तरह से देखिए नीचे, ये इम्पोर्टेंट नोटिस है। और देखिए, फिर मैं आपको ले चलता हूँ वेस्टर्न रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसमें भी देखिए, स्टेटस या डाउनलोड कॉल लेटर फॉर कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 10+2 एग्जामिनेशन स्किल टेस्ट टू बी हेल्ड ऑन 6 जनवरी 2023। तो सीएचएसएल का सभी रीजन का अपलोड हो चुका है, लेकिन सीजीएल का भी सेंट्रल रीजन का ही हुआ है। तो जिनका भी सेंट्रल रीजन में सीजीएल का स्किल टेस्ट है, वो लोग तो अभी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और सीएचएसएल का जिनका भी है, वो चाहे वो कोई भी रीजन से हो, उन सभी का आ गया है। देखिए, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, ये वेस्टर्न रीजन का, ये ईस्टर्न रीजन का है, ये सेंट्रल रीजन का है। तो सबका सीएचएसएल का सभी का आ गया है और सीजीएल का सिर्फ अभी सेंट्रल रीजन का आया है। तो उम्मीद है कि शाम तक या कल सुबह तक सभी रीजन का सीजीएल का भी आ जाए। तो जिनका भी एग्ज़ाम है, वो लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे डाउनलोड करना है। सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा। आपसे ये पूछेगा नाउ क्लिक प्रोसीड बटन इफ यू हैव ऑप्टेड योर एग्जाम सेंटर इन यूपी और एंड बिहार। ये सेंट्रल रीजन का है, तो सेंट्रल रीजन का पता ही आप लोग, सेंट्रल रीजन में यूपी एंड बिहार आता है। तो प्रोसीड नाउ पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए, आपको ये ऑप्शन आएगा जिसमें आप रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना देख सकते हैं। नहीं तो फिर आप रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के चेक कर सकते हैं। और अगर न रजिस्ट्रेशन आईडी न रोल नंबर डालना है, तो आप सिर्फ नाम और फादर नेम फर्स्ट 4 कैरेक्टर डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के देख सकते हैं कि आपका कब गया है और मतलब कितने बजे से है और किस सिटी में एग्ज़ाम है। तो ये एसएससी सीआर का। उसी तरह से ईस्टर्न रीजन का भी मैं दिखा देता हूँ। इस पे आप क्लिक कीजिएगा, तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी, नहीं तो फिर अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ डाल के आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसी तरह से फिर देख लीजिए, वेस्टर्न रीजन का भी मैं दिखा देता हूँ। वेस्टर्न रीजन में देखिए, सिंपली आप इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे भी रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी, डेट ऑफ बर्थ डाल के सर्च कर सकते हैं, नहीं तो फिर आपका फर्स्ट 4 लेटर नेम एंड फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ डाल के भी देख सकते हैं। तो जिनका भी एग्ज़ाम है स्किल टेस्ट का, एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल का, तो वो लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके देख लें कि उनका एग्ज़ाम कब है और किस सिटी में है। तो यही था आज की वीडियो में। जैसे ही कुछ इम्पोर्टेंट नोटिस आएगा, मैं आपको तुरंत बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।